तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इस झंडू के कफ सिरप के बारे में, जो कि एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। ऐसा इसे कंपनी ने मेंशन किया है, देख सकते हैं आप। और ये 5 रुपये में करीब 8 ml का सैचेट है, देख सकते हैं। इसे दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं, वो भी फिजिशियन को पूछ के, जिसके ऊपर क्लियरली मेंशन किया गया है, देख सकते हैं आप। और इसमें जो कहा गया है ये आयुर्वेदिक, ये प्रॉपर्ली आयुर्वेदिक है पर नहीं। ये सोडियम बेंजोइल 0.10% इसके अंदर। ये कोई आयुर्वेदिक नहीं हो सकता है, पर हाँ अगर आपको कभी कभी जो बड़ी खांसी की बॉटल से बचना है तो ये आप ले सकते हैं। ये 2 से 3 कप सिरप आप दिन में ट्राई कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी है, मैंने ट्राई किया है। और अगर आपको भी यूज़ करना है तो आपको कोई भी मेडिसिन शॉप पे इजीली मिल जाएगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू सो मच।